नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं एक नई रेमेडी के साथ फिर आई हूँ। आज की मेरी रेमेडी है कफ एंड कोल्ड के लिए। इस रेमेडी के लिए हमें चाहिए एक ऑरेंज कलर का मार्कर। उससे क्या करना है, यहाँ पर जो है ऑरेंज कलर के सर्कल्स बनाने हैं। देखिए 2 सर्कल्स बनेंगे, ये 2 सर्कल्स बनाएंगे, इन्हें छोड़ दें। अगर आप चाहें तो आप किसी पेन की सहायता से या इस तरह का एक एक्यूपंक्चर मसाजर पेन आता है, उसकी सहायता से इनको इस तरीके से स्टिमुलेट भी कर सकते हैं। मुझे स्टिमुलेशन आ रहा है। अगर आपको मेरी रेमेडी पसंद आई है तो प्लीज़ इसे ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। साइनिंग ऑफ, डॉक्टर मंजरी अग्रवाल। नमस्कार।